तो आप लोगों ने देखा होगा अक्सर से KTM में एक प्रॉब्लम आता है नॉइज़ का, चैन का। तो वो प्रॉब्लम होता है यहाँ। अगर आप लोग के चैन बहुत गंदा रहता है तो वो प्रॉब्लम आप लोग को देखने अक्सर मिलेगा। इसमें आप लोगों को स्प्रे डालते रहना, चैन स्प्रे, मंथ में 2-3 बार हमेशा, वरना वो प्रॉब्लम आपको देखने अक्सर मिलेगा।